Hi everyone, Andean oscillator which can change your trading career. You can combine this oscillator with your trading plan, right? So this can be the boon for you guys. So jo developer hai unko shukriya, and I will try to make this video in Hindi plus English so everyone can understand, right? So here you can see this is one of the best Andean oscillator. Just follow my steps, indicators. Now you just need to type Indian oscillator, right? First I would like to thanks Mr. jinhone develop kiya hai, right? And the trading you team and everyone, all subscribers, you just need to click on this oscillator. Even you can add in this favorite. After adding this indicator on the chart, I have already added jo meri screen pe aapko dikh raha hai. Now time to check the settings. When we click on the settings, there are inputs, right? I have decided to go with default parameters. I have not made any single change. Now in this style you will get the three options, three lines here. Even we can see three lines are there in on my screen. Bullish component, green color is stand for bullish component, red is for bearish component. जो ज्यादा लोगों को पसंद नहीं है, थोड़ी सर्दी है, माफ कर दीजिएगा, लेकिन वीडियो आपके लिए जरूर बनाना है. और थर्ड इज सिग्नल लाइन, राइट? सो थोड़ा गला खराब है, बट आई विल ट्राई माई लेवल बेस. सिग्नल लाइन यू विल गेट येलो कलर, बट आई हैव चेंज बिकॉज ड्यू टू द वाइट बैकग्राउंड. बहुत सारे सब्सक्राइबर्स कहते हैं कि मेड द वीडियो इन द वाइट. सब्सक्राइबर्स, योर विश इज अवर कमांड, राइट? तो करना ही करना है. यहाँ पर आप देख सकते हो सिग्नल लाइन जो है वो ब्लैक कर दिया है. नाउ ओके फाइन. This is amazing oscillator which can help you to define the trend, to catch the big cat, or we can say to catch the big candles, big trend. Now how can we catch it? Let's see. First of all, remember, whenever you try to develop your own trading plan or you want to check any oscillator or indicator, go on the historical crash or historical up move. So here we have found the Corona is one of the best example to study for this indicator. So let's move on that. यहाँ पे मैं आपको ले चलता हूँ कोरोना की सहर करने, जहाँ पे कोरोना से पहले ये जो इंडिकेटर, सॉरी ऑसिलेटर, माफ कर दीजिएगा, ऑसिलेटर ने सिग्नल दिया था. इंडिकेटर बोल दूँ तो भी माफ कर दीजिएगा, ओके? यहाँ पे कोई एग्जाम होने वाली नहीं है, तो गलती हो तो कोई दिक्कत है नहीं. यहाँ पे वी कैन कैच द सुपर स्मूथ एरिया. बिफोर कोरोना यहाँ पे देख सकते हैं बेरिश कॉम्पोनेंट हैड क्रॉस टू द सिग्नल लाइन अपवर्ड. सो दिस इज वन ऑफ द बेस्ट सिग्नल विच वी गॉट इन द एडवांस, राइट? सो हियर वी गॉट द एडवांस सिग्नल, राइट, फॉर दिस फॉल. आफ्टर दैट इन दिस एरिया दिस फॉल जो है इट मे कंटिन्यू टिल दिस क्रॉस ओवर, राइट? सो इन दिस एरिया वी शुड गो फॉर only short opportunity. We should look for the short opportunity. Here you can combine this, you can find the signal by using the price action theory. Jaisa ki gap up, gap down, yahan pe sorry this is about the short, so we could go with the help of gap down, as well as we could combine with the bearish candlesticks patterns, right? So this oscillator can help you to find a smooth down area. But after crossing downward, bearish component had crossed the सिग्नल लाइन डाउनवर्ड. सो इन दिस एरिया वी कैंट डू एनीथिंग. नाउ वेट फॉर द बुलिश और बेरिश सिग्नल. आई वुड लाइक टू शो यू वन ऑफ द बेस्ट बाय एरिया. नाउ द थिंग्स विल हैव बीन फ्लिप्ड. कुछ नहीं है, नाउ अपोजिट हो जाएगा. इन दिस एरिया यू कैन सी द बुलिश कॉम्पोनेंट हैड कम अप, इट हैड क्रॉस टू द सिग्नल लाइन अपवर्ड. After that, यहाँ पे we got the bearish, not bearish crossover, but यहाँ से जो uptrend था it was the end, right? So in this area we could find the buy trade, right? With the combination of any price action, any moving average crossover whatsoever. But यहाँ पे I would like to show you the current scenario where you can find what may happen, right? Uncertainty will always be there in the market, right? So
डोंट टेक एनी टेंशन, डोंट गैदर एनी मोर इन्फॉर्मेशन। देर आर बहुत सारे डेटा आ रहा है, लाइक यूएस मार्केट में डेटा आने वाला है अनएम्प्लॉयमेंट के, या इन्फ्लेशन में कम, एंड व्हाट विल यूएस गवर्नमेंट डू, हमें उसके साथ क्या लेना देना है। वी आर ट्रेडिंग इन द इंडियन मार्केट एंड वाई डू बी कंबाइंड एंड गैदर एंड ज़्यादा क्यों सब कॉकटेल कर रहे हैं। ओके सो यहाँ पे वी कैन सी फ्यू डेज बैक वी गॉट द बाय सिग्नल, बुलिश कॉम्पोनेंट हैड क्रॉस टू द सिग्नल लाइन अपवर्ड। सो फ्रॉम दिस एरिया है, यहाँ पे एडवाइजेबल है एज पर दिस ऑसिलेटर, आई एम नॉट सेइंग, ऑसिलेटर इज सेइंग वी शुड गो फॉर द लॉन्ग, वी शुड कंबाइंड विथ अवर ट्रेडिंग प्लान। आई वुड लाइक टू शो यू द निफ्टी। ओके सो यहाँ पे देख सकते हैं कि कॉम्पोनेंट जो है वो बाय बोल रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको कोई सिग्नल मिल रहा है कि नहीं, वो आपको कंबाइंड करना पड़ेगा। कॉम्बिनेशन डायरेक्टली इस कॉम्बिनेशन वी कैन क्रिएट बिकॉज वी एवरी वन कैन डू द हार्ड वर्क। आई वुड लाइक टू शो यू इन रिलायंस, दिस इज द डेली चार्ट ऑफ रिलायंस। रिमेंबर वन थिंग, व्हेन बेरिश कंपोनेंट टेक्स रेस्ट नियर टू दिस सिग्नल लाइन, ब्लैक लाइन इज कॉल्ड सिग्नल लाइन, राइट। तो अगर ये बेरिश कंपोनेंट जो है वो ये सिग्नल लाइन के आसपास नज़दीक में है, तो ध्यान रखिएगा कि गिरने के चांस बहुत ज़्यादा है। इवन यू कैन प्रिडिक्ट दिस क्रॉस ओवर ऑल्सो, सो वैन एवर बेरिश कॉम्पोनेंट विल क्रॉस टू द सिग्नल लाइन अपवर्ड, वी कैन गेट द मोर डाउन साइड। सो ये आप प्रिडिक्ट भी कर सकते हो, लेकिन इन दिस पार्ट वी हैव जस्ट डिस्कस अबाउट हाउ टू फाइंड द स्मूथ अप ट्रेंड एंड डाउन ट्रेंड एरिया। सो दिस बुलिश कॉम्पोनेंट हैड गिवन द बाय सिग्नल इन रिलायंस एंड वी गॉट द गुड स्मूथ एरिया, right? Even we could combine with the downtrend, say we could draw the trend line to find the breakout. Okay, so this is one of the base oscillator I have found. I think I am very impressed with this oscillator, that's why we had decided to share with you guys. You can use this oscillator in any stocks, okay, even in the crypto, US and IN, जहाँ भी आपको करना है USD INR, चलिए देखते हैं उसको भी। I need to go, just change the all sources, right? All sources कर दिए, now I can get the USD INR easily. People often ask about the कि कब तक ये चलता रहेगा, कब तक रूपी विल मेक अ न्यू लो। यहाँ पे उल्टा होता है दोस्तों, कई लोगों को कन्फ्यूजन होती है, यहाँ पे उल्टा होता है, यानी ये अच्छी बात नहीं है। रूपी लो बनाता है, मीन्स यहाँ पे USD जो है उसकी इंडियन रूपी की वैल्यू डाउन हो रही है। ओके सो यहाँ पे देख सकते हैं, यू जस्ट नीड टू ऐड दिस इंडियन ऑसिलेटर एंड जस्ट आस्क टू इट एंड जस्ट ट्रैक द ट्रेंड, इट इज क्लियरली सेइंग समथिंग, द ट्रेंड इज अप, राइट, फॉर US डॉलर, नॉट फॉर INR, फॉर INR इट इज नॉट द गुड सिग्नल। ओके सो इन दिस एरिया आप कह सकते थे एनीवन कुड से इंडियन रूपी जो है उसमें और वीकनेस आ सकती है। यू कैन अप्लाई दिस ऑसिलेटर इन एनीथिंग। एक बहुत दुख की बात है, फ्यू डेज बैक आई गॉट लॉट्स ऑफ मैसेजेस, व्हाट डू यू थिंक अबाउट द गोल्ड, वहाँ पे रूमर्स भी बहुत आ रही थी, गोल्ड प्राइस विल मेक द न्यू हाई, इट मे टच 60,000-70,000, बट इन दिस एरिया आई डिड नॉट गेट एनीथिंग, आई डिड नॉट फाउंड एनीथिंग, राइट। तो यहाँ पे देख सकते थे कि व्हेन द राइट टाइम वॉज हियर, दैट टाइम नो वन हैड गो विद दिस ऑसिलेटर, एंड इवन करंट सिनेरियो इज वेरी क्लियर, द gold looks in the downtrend. So this is the easiest oscillator to define the trend. Definitely whipsaw may come, zigzag may come, but this is one of the best and smooth oscillator I have found. This thing may happen, so you can add the reaction as well as you can add the price action theory to combine this ऑसिलेटर टू मेक इट मोर पावरफुल, राइट फ्रेंड्स। सो होप कि आपको पसंद आया होगा, बिकॉज टेक्निकल एनालिसिस वर्ल्ड इज द चैनल वो ऑलवेज आपको कुछ नया सिखाने के लिए ट्राई करती है, हमारी टीम पूरी दिन ये मेहनत करती है। डेफिनेटली वी हैव डिसाइडेड टू मेक फ्यू वीडियोज ऑनली वन और टू इन द वीक, बिकॉज हमें आपके साथ अभी डिसाइड कर लिया है कि क्वालिटी वीडियोज ही रखने हैं जो आपको यूजफुल हो, फ्रूटफुल हो, और आपको इस पर रिसर्च करना है। तो चलिए, वेट किस बात की वेट कर रहे हो, चलिए एक्सप्लोर करने के लिए तैयार हो जाइए। जहाँ जहाँ पे भी आपको बड़े क्रैश और कुछ भी दिखता है,
देयर यू कैन फाइंड इट। इन्फोसिस देखिए, आई शो यू, इन्फोसिस इज इन डेफिनेटली साइडवे एरिया। इन्फी फिनफी लेट्स सी, इन्फी में नथिंग इज देयर। वैन यू कैन से द साइडवे एरिया, वैन यू कैच द बुलिश एंड बेरिश कंपोनेंट बिलो द सिग्नल लाइन, देन यू कैन से द स्टॉक इज इन साइडवे एरिया, राइट। सो दिस इज अबाउट द बेस ऑसिलेटर, दिस इज द पावर ऑफ ऑसिलेटर। यू कैन डिफाइन द स्मूथ अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड एज वेल एज स्टॉपिंग ट्रेंड। ओके, सो डियर सब्सक्राइबर्स, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, फॉलो द स्टॉप लॉस।